Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to online teaching of English compulsory for semester 1 associate degree program. This is lecture number 2, part 1, parts of speech and kinds, and we will discuss noun and its kinds. So let's see what are learning objectives and outcomes of this session. The students would know the background of parts of speech. They will find out the new names for the old ones. They will revise the parts of speech and also identify noun and its kinds. So first we are going to see the idea behind parts of speech, that from where they originated, who was that first person who gave this term parts of speech, and till present, what is the situation in this? So the notion of dividing words into discrete, discrete means special, parts of speech is generally credited or attributed to the ancient Greek grammarian Dionysius Thrax. Now please remember the name of this person, Dionysius Thrax. He was there from 170 to 90 BC. So long, long time back. For a long time, the idea was pretty much universally accepted. So this was the man that you can see to your right side. He is Dionysius Thrax, the ancient, the long time back Greek grammarian. Grammarian is the person who knows the knowledge, or who has the knowledge or the study of grammar. Okay? But then there was one problem in his parts of speech. There are languages which are different from each other and they are structured differently. For example, when you talk about Latin or Russian or Japanese and even Urdu, they do not have articles. But articles were there in the list of Thrax. So Thrax had 8 parts of speech. Now, these 8 parts of speech, which I have written in blue color, they were adverbs, articles, conjunctions, nouns, participles, prepositions, pronouns, and verbs. Now, you can see that his parts of speech, they had articles. There were no adjectives, rather, they will call them as participles. Well, what happened that when Romans, the Roman grammarians, when they borrowed the study of grammar from Greeks, because Greeks were very knowledgeable people, they were scholarly people, they were quite advanced, and from their advancement, Romans definitely got influenced, and then what happened, that they took the parts of speech, the idea of parts of speech from the Greeks. जो यूनानी ग्रामर के लोग थे उनसे रोमन्स ने आइडिया लिया. सो रोमन्स वुड स्पीक लैटिन, जो कि अतालवी ज़ुबान बोलते थे, और सो अतालवी नहीं, लातीनी ज़ुबान. सो लातीनी ज़ुबान वाले जो रोमन्स थे उनके हाँ आर्टिकल्स नहीं थे उनकी ज़बान में. सो दे हैड टू ड्रॉप आर्टिकल्स फ्रॉम पार्ट्स ऑफ स्पीच. उन्होंने कहा कि आर्टिकल्स तो हमें ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये तो हमारी ज़बान में ही नहीं है. और फिर उन्होंने इंटरजेक्शंस जो हैं वो ऐड कर दिए. सो इस तरह से ये एक चीज़ निकल गई और एक चीज़ आ गई. वेल, आफ्टर दैट व्हाट हैपेंड दैट इंग्लिश ग्रामेरियंस, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने रोमन से वो लिस्ट उनके पास आ गई पार्ट्स ऑफ स्पीच की, और उनके फिर उन्होंने वही लिस्ट चलाई जो लैटिन में चल रही थी. सो द लैटिन लिस्ट ऑफ पार्ट्स ऑफ स्पीच वॉज टेकन अप बाई इंग्लिश ग्रामेरियंस. सो सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे थे यूनानी, फिर उसके बाद रोमन्स, फिर उसके बाद जो अंग्रेज थे जिनको हम इंग्लिश कहते हैं, उन्होंने वो सारी नॉलेज यूरोप में इस्तेमाल की और उनके पास जो लैटिन पार्ट्स ऑफ स्पीच की लिस्ट आ गई. बट देन आफ्टर दैट व्हाट हैपेंड दैट इन 1761, उससे पहले काफ़ी शफलिंग इधर उधर हुई कि कौन से पार्ट्स ऑफ स्पीच रखने हैं, कौन से होने चाहिए, कौन से ये.
लेकिन जोसेफ प्रीस्टली इन 1761 ही हैड रिटन अ बुक रिडिमेंट्स ऑफ इंग्लिश ग्रामर, इसका मतलब है बेसिक्स ऑफ इंग्लिश ग्रामर। इस किताब में ही इंक्लूडेड एडजेक्टिव्स और उसने बाहर निकाल दिया किसे, पार्टिसिपल्स को। सो इस तरह एडजेक्टिव्स की एंट्री हुई और पार्टिसिपल्स निकल गए। अब जल्दी जल्दी से वी कम टू द प्रेजेंट डे ग्रामेरियंस। नाउ आजकल के जो ग्रामेरियंस हैं दे डोंट इवन लाइक टू यूज द टर्म पार्ट्स ऑफ स्पीच, उनका ख्याल है ये कोई टर्म है ही नहीं, एंड इंस्टेड दे यूज द टर्म्स लाइक वर्ड क्लासेस और लेक्सिकल कैटेगरीज। लेक्सिकल का मतलब होता है वोकैबुलरी और वर्ड्स। तो वो कहते हैं कि या तो आप इनको वर्ड क्लासेस बोलें या लेक्सिकल कैटेगरीज बोलें, पार्ट्स ऑफ स्पीच ना बोलें। सो नाउ दे हैव डिफरेंट टर्म्स, दीज टू टर्म्स फॉर मॉडर्न ग्रामेरियंस, राइट। अब जो लैंग्वेज के लोग हैं, जो लिंग्विस्ट यानी जो साइंटिफिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज करते हैं, उनको हम लिंग्विस्ट्स कहते हैं। वो लोग जो कि साइंटिफिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज करते हैं उनको हम कहते हैं लिंग्विस्ट्स, जो अहले ज़ुबान होते हैं, जिनको ज़ुबान के स्ट्रक्चर्स का पता है। सो दे ऑल्सो डिड सम मेजर चेंजेस। अभी प्रेजेंट डे में आए तो वेरी फेमस टू ग्रामेरियंस और लिंग्विस्ट रॉडनी हडलसन एंड जॉफ्रे पलूम, इन 2002 उन्होंने एक किताब लिखी कैम्ब्रिज ग्रामर ऑफ द इंग्लिश लैंग्वेज, इन विच दे काउंटेड प्रोनाउंस एज अ सबसेट ऑफ नाउंस। उन्होंने कहा कि प्रोनाउंस तो कोई चीज़ नहीं होते, वो भी नाउन ही होते हैं, उनकी रिप्लेसमेंट ही होती है, तो वाई वी गिव देम अ स्पेशल क्लास। तो वो जो है उनको निकाल दें, आप उनको इंक्लूड कर दें नाउंस के अंदर ही। देन दे रिप्लेस्ड आर्टिकल्स विद अ न्यू कैटेगरी कॉल्ड डिटर्मिनेटिव्स। अब नई टर्म आई, उन्होंने कहा आर्टिकल्स तो वैसे भी ये तो ऑलरेडी रोमन्स ने भी निकाले हुए थे, तो अब हम भी ऐसा करते हैं कि इसकी ज़रूरत नहीं है। रादर दे ब्रॉट अ न्यू टर्म जिसको उन्होंने कहा डिटर्मिनेटिव्स, विच ऑल्सो इंक्लूड्स वर्ड्स लाइक दिस, सम एंड एवरी। अब ये वो हर वो लफ्ज़ जो कि नाउन्स को डिटर्मिन करता था, उसके बारे में कोई बताता था कोई चीज़ एडजेक्टिव्स हटा के, तो उसने कहा कि कुछ प्रोनाउंस हैं इसमें, कुछ आर्टिकल्स हैं इसमें, कुछ क्वांटिफायर्स हैं, दे ऑल विल बी कॉल्ड एज डिटर्मिनेटिव्स एंड डिवाइड कंजंक्शंस इनटू कोऑर्डिनेटर्स एंड सबऑर्डिनेटर्स। पहले हम कहते थे कि कंजंक्शन जो हैं उनके अंदर कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होते हैं और सबऑर्डिनेटिंग। इन्होंने क्या किया कि उनको अलग अलग कर दिया, तो कहीं पर उन्होंने मिला दिया, कहीं पर उन्होंने अलग कर दिया। सो दिस इज हाउ द न्यू grammar or the modern grammarians, they believe that this is not parts of speech, this is the word class or lexical categories. Abhi, I'm going to tell you the new, old and new parts of speech. So in the first, this column, we are going to see that the old name was parts of speech. Kya kehte the unhe? Parts of speech. And they are noun, pronoun, verb, adjective, prepositions, conjunctions, adverbs, interjections, articles. And I have cut it, I have crossed it, because earlier they were considered to be parts of speech by Dionysius Thrax. Usne kaha tha ki ye parts of speech hai. Romans ne kaha ye nahi hai. English list ke andar kabhi ye the, kabhi ye nahi the. बट मॉडर्न, इस मॉडर्न के आने से पहले फिर जो फाइनल लिस्ट उन्होंने बनाई उसमें भी ये कट गए। अब आप इधर आ जाएं टूवर्ड्स द राइट साइड कॉलम एंड देन यू सी दैट द न्यू नेम इज आइदर यू कॉल देम एज वर्ड क्लासेस और लेक्सिकल कैटेगरीज। अब कुछ भी कह दें इनमें से। नाउ यू सी, लेट मी जस्ट शो यू ऑल ऑफ दीज, राइट। सो नाउ the modern grammarians divide these parts of speech or word classes or lexical categories into two. Number one, open class. Number two, closed class. अब वो ये कहना चाहते हैं कि जो open class है उसके अंदर हैं जी nouns, verbs, adjectives, adverbs. और इसे open class क्यों कहते हैं? That I will tell you in the next slide. क्लोज्ड क्लास में उन्होंने कहा जी डिटर्मिनर्स, प्रेपोजिशंस, कोऑर्डिनेटर्स, सबऑर्डिनेटर्स। तो अब देखें, आप नोट करें, प्रोनाउन गायब हो गया,
वी डोंट हैव सिंपली कंजंक्शंस. अब उसके अंदर की जो दो थे उनको इन्होंने अलग कर दिया. ऑलराइट, सो प्रोनाउन गायब हो गया, दैट वाज बिकेम पार्ट ऑफ नाउन्स. एंड कंजंक्शंस को डिवाइड कर दिया उन्होंने सेपरेटली दो हिस्सों में, कोऑर्डिनेटर्स एंड सबऑर्डिनेटर्स. और यहाँ देखें आर्टिकल्स और प्रोनाउंस ये सारे इसके अंदर मिक्स हो गए डिटर्मिनर्स के अंदर. तो ना ओपन क्लास का क्या मतलब है? ओपन क्लास अलाउज न्यू मेंबर्स. सो जितनी भी डिक्शनरी के अंदर नए नए वर्ड्स ऐड होते हैं दे बिलोंग टू द ओपन क्लास. एंड ओपन क्लास ओपन क्लासेस आर फोर. देयर आर फोर यू कैन से देयर आर फोर लेक्सिकल कैटेगरीज इन दिस क्लास एंड दे विल बी नाउन वर्ब एडजेक्टिव्स एंड एडवर्ब्स. तो अब ये ओपन क्लासेस में नए मेंबर कैसे ऐड होते हैं? नंबर वन बोरोइंग. अब देखें दिस इज द वर्ड जो इंग्लिश में भी यूज होता है कैफे. ये है जी बेसिकली फ्रेंच लैंग्वेज से. अब ये फ्रेंच लैंग्वेज से ये है नाउन, अब ये आ गया है इंग्लिश लैंग्वेज में. तो जब हम बोरो करते हैं फ्रॉम अ डिफरेंट लैंग्वेज कोई वर्ड और वो हिस्सा बन जाता है उस लैंग्वेज का, तो ओपन क्लास क्या करती है कि वो उनसे उधार ले लेती है वर्ड्स. इस तरह बहुत सारे वर्ड्स हैं. अब आप देखें पिज्ज़ा आप खाते हैं, या आप लोगों को ये पता है कि मोत्सरेला है, वो चीज़ है लाइक CHEESE. अब ये देखें ये इटालियन लैंग्वेज से इंग्लिश लैंग्वेज में आए हैं एंड इवन नाउ वी यूज़ देम इन उर्दू. तो आप ये देखें कि ओपन क्लासेस अलाउ न्यू मेंबर्स मींस न्यू वर्ड्स. नंबर वन किस तरह से? बोरो करने से. दूसरा डेरिवेशन से. डेरिवेशन क्या होती है कि जब एक वर्ड क्लास या एक पार्ट ऑफ स्पीच से आप दूसरा पार्ट ऑफ स्पीच बनाते हैं. जैसे एग्जाम्पल आई हैव रिटन दैट अगर नाउन है बाउंटी यानी ब्लेसिंग, उसको आपने एडजेक्टिव बनाना है तो आप क्या करेंगे? यू विल मेक इट लाइक बाउंटियस. जिस तरह हैप्पी है तो हैप्पीनेस होगा, क्लियर तो क्लियरली. यानी फ्रॉम वन पार्ट ऑफ स्पीच व्हेन वी चेंज इट टू अनदर पार्ट ऑफ स्पीच तो उसको हम कहते हैं डेरिवेशन. और बोरोइंग ये होता है कि एज इट इज वर्ड उठा के आप ले आते हैं अपनी जबान में. ठीक है, सो ओपन क्लास अलाउ करती है. लेकिन व्हेन यू लुक एट द क्लोज्ड क्लास, तो अंडरलाइन पोर्शन को देखें, दे डू नॉट अलाउ न्यू मेंबर्स एंड यूजुअली इन्वॉल्व ग्रामेटिकल रादर देन लेक्सिकल वर्ड्स. सो इसमें ज़्यादातर जैसे अब ये प्रेपोजिशन हैं और दीज सबऑर्डिनेटर्स या कंजंक्शंस कह लें, या आप इनको देख लें डिटर्मिनर्स, ये सब जो हैं ये लिमिटेड होते हैं, ये थोड़े होते हैं, इसमें कोई एडिशन नहीं होता. आप उंगलियों पे गिन सकते हैं कि देयर आर 10, 15, 20 डिटर्मिनर्स और प्रेपोजिशंस भी चलो 50 होंगे. और वी टॉक अबाउट कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस एंड सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस, ये भी थोड़े थोड़े हैं. बट व्हेन यू लुक एट द वर्ब नाउन एडवर्ब्स एडजेक्टिव्स तो वो थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स आर देयर. तो इसका मतलब है कि देयर आर मैनी इन दिस क्लास एंड दे डू नॉट क्लोज क्लास हैज लिमिटेड मेंबर्स इन इट. राइट, ओके. Now look at the parts of speech and their kinds. मैंने ब्रैकेट में ओल्ड इसलिए लिखा है बिकॉज हम मॉडर्न ग्रामेरियंस वाले फॉलो फिलहाल नहीं कर रहे, सो वरना कन्फ्यूजन हो जाएगी. सो आई एम एक्चुअली फॉलोइंग द ट्रेडिशनल पार्ट्स ऑफ स्पीच जिसमें आर्टिकल तो नहीं है बट रेस्ट ऑफ देम आर देयर. नाउ लुक एट दिस टेबल. नाउ यू आर गोइंग टू सी दैट नाउन, अब ये आप खुद पढ़ लें, that is the name of a thing or a person. आगे examples भी हैं और sentences भी हैं. Verb, verb क्या करते हैं? They tell you action or state. And look at the example. Like, come. Adverb क्या हैं? They describe a verb, adjective or adverb. ये इसकी definition बहुत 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 ज़रूरी है. Sometimes we simply say कि अच्छा adverb वो होता है कि जो वर्ब को डिस्क्राइब करता है. नहीं, इट ऑल्सो डिस्क्राइब्स एन एडजेक्टिव और अनदर एडवर्ब. तो ज़्यादातर हमें लगता है कि एल वाई जिसके आखिर में होगा वही सिर्फ एडवर्ब होगा, ज़रूरी नहीं है. जब हम कहते हैं
कि शी रन्स फास्ट, तो फास्ट जो है वो भी एडवर्ब है. जब हम कहते हैं कि इट इज़ टू बिग फॉर, दिस बैग इज़ टू बिग फॉर माई बुक्स, तो टू बिग, टू बिग. अब देखें बिग एडजेक्टिव है और टू उससे पहले इंटेंसिफायर है, यानी कि वो भी एक एडवर्ब की ही टाइप है. तो इट इज़ गोइंग टू हैव द, इट वुड डिस्क्राइब नॉट ओनली अ वर्ब बट ऑल्सो एन एडजेक्टिव और अनदर एडवर्ब. जब हम कहते हैं वेरी क्विकली, जब हम कहते हैं ना माई कैट ईट्स वेरी क्विकली, तो वेरी भी उसके अंदर एडवर्ब का काम कर रहा है और क्विकली ऑलरेडी एडवर्ब है. सो इट मीन्स कि एडवर्ब हैज़ मैनी फंक्शंस, इट हैज़ थ्री फंक्शंस टू परफॉर्म. आई मीन देर आर थ्री थिंग्स दैट इट मॉडिफाइज और डिस्क्राइब्स. इट डिस्क्राइब्स अ वर्ब, इट डिस्क्राइब्स एन एडजेक्टिव और एडवर्ब. अब एडजेक्टिव हमें पता है द इजिएस्ट वन इन द सेंस कि डिस्क्राइब्स अ नाउन. जैसे वी लाइक बिग केक, आई हैव थ्री पेंसिल्स. प्रोनाउन अगेन ईजियर टू अंडरस्टैंड बिकॉज इट रिप्लेसेस एनी नाउन, लाइक ही इज वेरी क्लेवर. इंस्टेड अगर हम जैसे लड़के का नाम लिख लें, इसको जब हम कह रहे हैं ही इज वेरी क्लेवर. प्रपोजिशंस दे क्रिएट अ लिंक बिटवीन अ नाउन एंड अनदर वर्ड. सी जैसे शी वॉज हाइडिंग अंडर द टेबल. अब लिंक कैसे क्रिएट हो गया कि शी वॉज हाइडिंग. अब हाइडिंग वॉट, हाइडिंग एंड डायरेक्शन अंडर द टेबल. टेबल और हाइडिंग के साथ देर इज अ लिंक एंड ऑल्सो लिंक विद शी. कंजंक्शन क्या है, दैट इट इज अ लिंक, इट्स अ कनेक्टर. सो इट ज्वाइंस क्लॉजेज और सेंटेंसेज. अभी तो हमने ये भी देखना है कि क्लॉजेज क्या होते हैं, सेंटेंसेज क्या होते हैं. ओके, देन द सेंटेंस इज आई एम वेरी हंग्री बट द फ्रिज इज एम्प्टी. सो यहाँ पे टू क्लॉजेज हैव बिन जॉइंड बाय अ वर्ड दैट इज बट. सो इट क्रिएट्स लिंक्स. इंटरजेक्शन, मॉडर्न ग्रामेरियंस कहते हैं इंटरजेक्शन तो कोई पार्ट ऑफ स्पीच है ही नहीं. इट्स नॉट अ वर्ड क्लास, इट्स नॉट अ लेक्सिकल कैटेगरी, क्योंकि ये कोई वर्ड नहीं होता है, ये तो एक पूरा सेंटेंस भी हो सकता है. सो समटाइम्स यू सिंपली हैव अ साउंड एंड यू से कि जी इंटरजेक्शन है. सो दे हैव रिटन ओवर हियर ओ हाय आउच वाओ, तो वाओ व्हाट अ ब्यूटीफुल कार. देखा जाए तो वाओ द वन वर्ड और ये पूरा सेंटेंस बाकी का भी तो एक्सक्लेमेशन है और इंटरजेक्शन है. बट मॉडर्न ग्रामेरियंस बिलीव के इंटरजेक्शन को पार्ट ऑफ स्पीच में नहीं होना चाहिए. बट वी आर फॉलोइंग ओल्ड parts of speech and their kinds. So I hope that up to this point it has been understood. So this is just a revision, that's why I'm doing it a bit quick. Well, I told you that our focus will be on noun and its kinds. So one by one we are going to discuss the parts of speech, and the first one is noun, and then we are going to see what are its kinds. And then there will be examples, and then towards the end I will give you an exercise as a homework. Okay, so be very careful when I'm going to tell you what is this coming up. So these are different kinds of nouns. Primarily there are two nouns primarily, because rest of them are going to be kind of like they will be common nouns, proper and common. Proper kaun sa noun hota hai कि जो कि स्पेशल नेम्स होते हैं या लोगों के या जगहों के या किसी चीज़ के. तो एग्जांपल आप देख सकते हैं, कोई भी नाम है और हमेशा हम कैपिटल लेटर से लिखते हैं. देखें अल्बर्ट, यहाँ देखें लंदन एल, आप अपना नाम जो है सो दैट इज़ कंट्री का नाम है. ठीक है, सो प्रॉपर नेम को तो हम बिल्कुल साइड पर कर देते हैं. प्रॉपर नाउन्स ईजी हैं बिकॉज दे आर गोइंग टू बी द स्पेशल नेम्स ऑफ पीपल थिंग्स एंड प्लेसेस. अब कॉमन नाउन्स इसलिए बहुत समटाइम्स इट बिकम कंफ्यूजिंग, क्यों कि इसके साथ अंदर सारे बाकी चीज़ें आ जाती हैं. सो कॉमन नाउन इज द नॉन स्पेसिफिक पीपल प्लेसेस थिंग्स और आइडियाज. अब अगर हम कहते हैं लंदन, तो ये सिटी है, तो सिटी में ये कॉमन हो जाएगा, लंदन बोलेंगे तो. सो अल्बर्ट एंड आइंस्टाइन, तो मैन, सो और इसको हम कह देंगे कॉमन नाउन. So the same way it goes on, but in here and there you see that
people, they separate the rest of them. अब देन कम द काउंटेबल नाउन. काउंटेबल नाउन वो होते हैं जिनको आप काउंट कर सकते हैं, नंबर में होते हैं, जैसे पेंसिल्स, एप्पल्स, ट्रेन. लेकिन जब आप कहेंगे एयर, अब एयर को तो आप काउंट नहीं कर सकते, सो इट विल नॉट बी काउंटेबल. इससे पहले कोई अगर क्वांटिटी लगाएंगे तो फिर, जैसे हम कहते हैं कि जी, ओके लेट मी टॉक अबाउट दैट फर्स्ट. अनकाउंटेबल नाउन, अब जैसे मिल्क है, मिल्क अगर आप कहेंगे तो इट इज़ अनकाउंटेबल. लेकिन जैसे ही कहेंगे अ बॉटल ऑफ मिल्क, अ ग्लास ऑफ मिल्क, तो ये काउंटेबल में आ जाएगा. अच्छा, म्यूजिक, फूड, वाटर, स्नो, राइस. अच्छा, व्हाई आई से कि ये कंफ्यूजिंग है कॉमन नाउन, कि अब आप नोट करें कि ये सारी चीज़ें कॉमन भी तो हैं, दे गो बैक टू कॉमन नाउन. तो कुछ मैं यूजुअली ये कहती हूँ बच्चों को कि कॉमन नाउन के अंदर ये सारी आ जाती है. प्रॉपर को साइड पे कर दें, कॉमन नाउन को एक तरफ कर दें. तो कॉमन नाउन के फिर अंदर जो है वो सिक्स फर्दर हैं, तो आप सेपरेट भी कर सकते हैं, बिकॉज समवेयर दे आर गिवन सेपरेटली. ऑलराइट. अच्छा, देन देयर इज गोइंग टू बी एब्स्ट्रैक्ट नाउन. एब्स्ट्रैक्ट नाउन वो होता है समथिंग दैट यू कैन नॉट परसीव. अच्छा, कैन नॉट कभी भी इकट्ठा, हमेशा इकट्ठा लिखते हैं. इट्स नॉट राइटली रिटन ओवर हेयर, क्योंकि ये इमेज है तो आई कांट हेल्प इट. सो समथिंग दैट यू कैन नॉट, इसको मिला दीजिएगा, कैन नॉट, समथिंग दैट यू कैन नॉट परसीव विद योर फाइव सेंसेस. जिन चीज़ों को हम अपनी फाइव सेंसेस, मतलब टच, स्मेल, सी, हेयर एंड टेस्ट, ये अगर हमारे, हम उनको नहीं कर सकते, तो इसका मतलब है कि उनको हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहेंगे. एब्स्ट्रैक्ट का मतलब ये होता है कि जो चीज़ सिर्फ बस इट कैन बी फेल्ट, वो देखी नहीं जा सकती, सूंघी नहीं जा सकती, चखी नहीं जा सकती, सुनाई नहीं देती, वो सिर्फ महसूस की जाती है. दैट इज़ कॉल्ड एब्स्ट्रैक्ट नाउन. बिलीफ, लव, प्राइड, हैप्पीनेस, ब्यूटी, हेट्रड, सो मेनी सच थिंग्स, ठीक है, उसको हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहेंगे. लेकिन उसकी साइड पर एक है कॉन्क्रीट. अब द वे यू से कॉन्क्रीट, कंक्रीट नाउन का मतलब ये है कि विच कैन बी परसीव्ड विद योर फाइव सेंसेस, जैसे एप्पल, लाइन, आइस, फ्लावर, आयरन, मशीन, कर्टन, कुछ भी आप कह दें. सो इट कैन बी विजिबल एंड यू कैन सी, टच द वे वट एवर यू डू. आज फिर मैं वापस कॉमन नाउन की तरफ जाऊंगी कि ये चीज़ें कॉमन भी तो हैं, सो इट मीन्स दैट rest of these are actually the extension of common noun. Okay, let's get to, there is another kind and that we call material noun. Now material noun wo hota hai, hota to ye bhi ek common noun ki tarah hi hota hai, but ye, it is a substance, a material or an ingredient we can see and touch, which is used for making things. Jaise hum kehte hain ji ke wood, लकड़ी, गोल्ड, सिल्वर, ये सारे मटेरियल्स हैं. नाउ वी गेट टू अनदर काइंड ऑफ अ नाउन, दैट इज कलेक्टिव नाउन. एज द नेम सजेस्ट, कलेक्टिव मीन्स ग्रुप. सो इट रिफर्स टू अ ग्रुप ऑफ थिंग्स एज वन होल. फॉर एग्जाम्पल, बंच, ऑडियंस, फ्लॉक, ग्रुप, फैमिली. तो जब हम इसका नाम लेते हैं तो हमारे माइंड में फौरन कोई ज़्यादा चीज़ें आती हैं, ज़्यादा लोग आते हैं. जैसे हम कहते हैं पीपल, जैसे हम कहते हैं क्लास, जब हम कहते हैं टीम, जब हम कहते हैं असेंबली, जब हम कहते हैं मीटिंग, सो क्राउड, तो हमारे जहन में ज़्यादा ज़्यादा लोग आते हैं. सो कलेक्टिव नाउन. एंड देन वी हैव दिस कंपाउंड नाउन. कंपाउंड मीन्स टू. So it is made up of two or more smaller words. For example, हम कहते हैं कि टेक्स्ट बुक. अब देखें, अपने आप में टेक्स्ट इज़ वन वर्ड और वन नाउन, बुक इज़ अनदर. अब इनको मिला दिया तो टेक्स्ट बुक, अब दोनों मिलके एक नाम बनता है. अब टेक्स्ट का मतलब कुछ और बुक का मतलब कुछ और, बट इकट्ठा हो गए तो इट विल बी गिविंग अस वन आइडिया, ठीक है. सो स्टडी बुक जिसको आप कहते हैं. स्नो बॉल, अब स्नो का मतलब कुछ और, बॉल का मतलब कुछ और, टुगेदर जब एक को इकट्ठा किया इट मीन्स समथिंग वन. फिर सी फूड, सनफ्लावर, तो कभी कभी इनके दरमियान हाइफन भी लोग डाल देते हैं, कभी कभार इनमें डिस्टेंस भी होता है. जैसे हम कहते हैं आइसक्रीम, अब उनमें डिस्टेंस होता है, लेकिन ये कंपाउंड नाउन्स ही होते हैं. कंपाउंड का मतलब है
two, which are made up of two or more smaller words. Now there are some examples that you will see. I try to recognize. अब ये देखिए, ये हर उसमें कुछ ना कुछ एग्जाम्पल के नीचे आपने मुझे बताने के what is this, all these are. अब अगर हैं डेनियल, मर्सिडीज, चाइना, रशियन, संडे, एनी वट एवर यू रीड, साइमन, पेरिस, क्वीन, पेप्सिकोला, जर्मनी, अब सब क्या है ये? ये किस तरह के नाम है? कैन यू रिकग्नाइज देम? ओ यस, प्रॉपर नाउन्स. सो ऑल दीज आर दी प्रॉपर नाउन्स. और आप देख रहे हैं, अब यहां पे देखें द प्रेजिडेंट. अब ये आप चेक करें वाई इट इज प्रॉपर नाउन, क्योंकि ये एक ही होता है हर कंट्री में और स्पेशल एक पोजिशन होती है. दैट्स वाई ये नाम उस तरह से नहीं है, बट दैट्स अ पोजिशन. दैट्स वाई इट हैज बिन रिटन लाइक दिस. ओके, लेट्स टॉक अबाउट द नेक्स्ट वन. अब ये देखिए, कार, ड्रिंक, मैन, लैपटॉप, वोमन, वट एवर. अब ये नाम उस तरह से स्पेशल नहीं है, तो ये क्या होगा? यस, कॉमन नाउन्स, दे विल बी कॉमन नाउन्स. अच्छा, काइंडली हैव अ लुक एट द ब्लू कलर्स ओवर हियर. आपको क्या लग रहा है ये क्या है? सन ग्लासेस, इनकम टैक्स, हेयर ड्रायर, बस स्टॉप, साइंस फिक्शन, वॉशिंग मशीन. कहीं पर जोड़ा हुआ है हमने, कहीं पर अलग अलग किया हुआ है, बट दे टुगेदर दे बिलोंग, दे मीन वन थिंग. इसको हम क्या बोलेंगे? कंपाउंड नाउन. वेरी राइट. सो लेट्स गेट टू समथिंग नेक्स्ट. अब यहां देखें, नाउ दिस ऑरेंज कलर, अ बैंड ऑफ मेन, a cast of actors, a stack of librarians, a colony of gulls. तो अब ये देख रहे हैं आपके ये जो colors हैं, purple और green, all of them actually, when you look at these ones, band, cast, stack, sentence, ये सब किसी group को denote कर रहे हैं. तो ये से हम क्या बोलेंगे? जब हम group की बात करते हैं तो it will be called as collective nouns, right? They will be collective nouns. ये सबको आपने notebook पे note करना है, ठीक है? So इस तरह से observe देख के बंदा भूल जाता है. So you have to write everything. Now look at this: whale, coffee, teacher, taxi, television, whatever. They look like to be commons. लेकिन common के अंदर भी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये सब common ही है, लेकिन इनका एक और special नाम भी है. इसको हम ये भी कह सकते हैं कॉन्क्रीट, क्योंकि दे ऑल कैन बी टच्ड, आइदर टच्ड और सीन और टेस्टेड और हर्ड. तो ये फाइव सेंसेस में से कोई ना कोई सेंस इधर आप इसमें देख सकते हैं, ठीक है? सो इट विल बी कॉन्क्रीट नाउन्स. देखें टाइगर, नोज, फिर आप देखिए म्यूजिक, म्यूजिक कैन बी हर्ड. अच्छा जी, वॉइस कैन बी हर्ड, वाटर कैन बी सीन एंड टेस्टेड, अच्छा टच्ड. अच्छा, इसी तरह बहुत सारे ऐसे नाउन्स हैं, तो इट विल बी कॉल्ड एज कॉन्क्रीट नाउन्स. माय पॉइंट इज अगेन द सेम, कि ये होते सारे कॉमन नाउन्स हैं लेकिन उनके अंदर फिर वेरिएशंस हैं, राइट? अच्छा, अब हम जो बात करें मटेरियल नाउन की, मटेरियल नाउन में जैसे कोई ना कोई मेटल हम बात करेंगे, आयरन, गोल्ड, प्लेटिनम, या कोई प्रोडक्ट्स जिस तरह से टी कोई बल्क में आती है, शुगर, राइस, व्हीट, ये कोई फिर जैसे हम कहते हैं मड, सैंड, ग्रेनाइट, रॉक, कोई रेन, ड्यू, फ्रॉस्ट, मिस्ट, जो भी. और ये चार पांच तरह के मटेरियल नाउन की टाइप्स हैं उसके अंदर, ठीक है? चले आप इतनी डिटेल में नहीं भी जाएं, बट यू शुड नो कि कोई ना कोई मटीरियल इज इन्वॉल्व्ड इन इट. किसी ना किसी मटीरियल या सब्सटेंस से बना हुआ होता है, उसको हम कहते हैं मटीरियल. सो जरूरी नहीं है मटीरियल नाउन्स इतने ज़्यादा हम उसको कॉमनली सेपरेट करते नहीं हैं, बट इट्स ओके अगर आप करते हैं, तो यू शुड नो दैट दे आर मेड अप ऑफ सम मटीरियल और सब्सटेंस, राइट? अब देखिए, वी हैव टू गेट एट द ट्रूथ, गॉसिप्स. अब हर चीज इसको देखिए, ये सब चीजें क्या लग रही हैं आपको? वॉट इज योर आइडिया? क्या आप ट्रूथ को देख सकते हैं? गॉसिप देख सकते हैं? Can you see faith? Can you see defeat?
So you can just feel them. They are not visible. We abstractions and abstract concepts. That's why we call them abstract noun. Yes. And finally, we are left with countable and uncountable. मैंने दोनों को इकट्ठा इसलिए किया कि इन दोनों को ताकि comparison हो जाए. So if you could see, अब देखें, these are the nouns. ये देखिए, ये nouns हैं. और किस तरह से कभी हम इनको countable में use कर सकते हैं, कभी uncountable में. कैसे? अगर आपकी body के hairs हैं, उनके साथ तो वो countable हैं, ठीक है? लेकिन जब सर की बात करेंगे, सर के बालों की, तो that will not have plural. हम कहेंगे I don't have much hair. There are two hairs in my coffee. देखें, word noun एक ही है, लेकिन एक जगह वो countable बन गया, एक जगह वो uncountable. तो इसके use पर है, the way we use it. इसको, so अब light देखें, light अपने आप में क्या है? इसको हम दोनों बना सकते हैं. There are two lights in our bedroom. इसका मतलब है कोई tube light है, bulb है, whatever. लेकिन जब हम लाइट को एज सम आप कह सकते हैं ना, ऐसी चीज जिसको आप देख सकते हैं लेकिन उसे काउंट नहीं कर सकते, तो आप क्या, क्लोज द कर्टन, देयर इज टू मच लाइट, तो ये लाइट यहाँ पर अनकाउंटेबल हो जाएगी. अच्छा, नॉइज. अब नॉइज जनरली आप उसको सुन सकते हैं लेकिन काउंट तो नहीं कर सकते, ठीक है? तो फर्ज करें अगर आपको कोई एक आवाज आई है तो आप कहते हैं आई थॉट आई हर्ड अ नॉइज, यानी आपको पता है कि ये कोई एक ही आवाज़ है, देन इट इज़ काउंटेबल. अगर कमरे में तीन चार लोग बोल रहे हैं और आपको तीन चारों की आवाज़ें जो हैं, और या गाड़ी के हॉर्न की अलग से आवाज़ पता है, मस्जिद से जो आवाज़ आ रही है अलग से पता है, तो तब भी काउंटेबल है वो. बट जब हर तरफ बहुत सारा नॉइज़ हो और आपको ना समझ आ रही हो कि कौन सी किस चीज़ की, और आप डिफ्रेंशिएट ना कर पाएँ, तो देन वी कॉल इट एज अनकाउंटेबल, ठीक है? सेम इज़ द केस पेपर, रूम, टाइम, वर्क. सो ये काउंटेबल नाउंस जो हैं और अनकाउंटेबल नाउंस जो हैं, तो इनका होता है कि ये काउंटेबल अनकाउंटेबल में चेंज होते रहते हैं, ठीक है? अब ज़्यादातर ईजी बात यह है याद रखने के लिए कि जब हम किसी चीज़ का नंबर होगा, यानी कि उसको हम काउंट, जैसे हम कहते हैं कि देयर आर स्टूडेंट्स, मैनी स्टूडेंट्स इन दिस क्लास, तो स्टूडेंट्स काउंटेबल हैं बिकॉज स्टूडेंट्स ज़्यादातर आप काउंट कर सकते हैं. लेकिन जब हम ये कहते हैं कि आई हैव नो मनी विद मी, नो मनी विद मी, हाँ, तो मनी जो है ना, ये एक ऐसा, इसको आप काउंट नहीं कर सकते. राइस को काउंट नहीं कर सकते, मिल्क को आप काउंट नहीं कर सकते, आप टी को काउंट नहीं कर सकते, शुगर को काउंट नहीं कर सकते. सो दे विल बिकम दी अनकाउंटेबल वंस, ठीक है? सो जहाँ क्वान्टिटी आ जाएगी वो अनकाउंटेबल होंगे. वेयर देयर विल बी there will be number, they will be countable. अब आप देखें कि countable, again आपको उन्होंने बता दिया, ये भी फ़र्क देख लें कि a doctor works in a hospital. अच्छा, जो countable होते हैं ना, उनसे पहले कोई ना कोई इस तरह का, हम usually we have the articles जो हम लगा लेते हैं, जैसे a hospital, hospital countable बन गया, doctor countable हो गया. लेकिन जब हम कहते हैं garlic is good in salad, अब ये uncountable हो गया. salad और garlic, ये दोनों जो हैं अनकाउंटेबल हैं, बिकॉज आप सैलड को काउंट नहीं कर सकते ना गार्लिक को. इस तरह से गार्लिक का मतलब यहाँ पर आ गया एक ऐसा सब्सटेंस जिसको, जिस जो क्लास है उसकी, जो किस सब्जी से बिलोंग करता है, ठीक है? सो डॉक्टर्स वर्क इन हॉस्पिटल्स, ब्रेड इज गुड फॉर यू. तो ब्रेड भी हम एक किस्म का, एक कॉर्न ले रहे हैं, एक अनाज ले रहे हैं, तो हम जनरल बात कर रहे हैं कि ब्रेड का मतलब रोटी इज गुड फॉर यू. ये वो रोटियाँ नहीं है खाने वाली, ओवरऑल के जो रोटी होती है वो अच्छी होती है सेहत के लिए. सम रेस्टोरेंट्स आर एक्सपेंसिव, रेस्टोरेंट्स को आप काउंट कर सकते हैं, इसलिए उसके साथ हमने सम लगा दिया. देर आर्ट एनी होटल्स, देखिए होटल्स भी काउंटेबल हैं. लेकिन अब आप नोट करें कि ऑलिव ऑयल जो है इट इज़ अनकाउंटेबल, और मिल्क भी, ठीक है? सो काउंटेबल अनकाउंटेबल नाउंस में थोड़ा सा ये कन्फ्यूजन तो खैर नहीं है, बट इसके साथ आपने देखना होता है कि क्या क्वान्टिटी है. क्वान्टिटी होगी तो वो, उसकी को अगर मेजरमेंट कोई साथ लिखी है तो वो काउंटेबल बन जाता है. जैसे अ ग्लास ऑफ मिल्क मैंने आपको बताया, और अ ग्लास ऑफ वाटर, बट वाटर इन इटसेल्फ वैसे एक अनकाउंटेबल किस्म की चीज़ है, ठीक है? तो दैट इज़ द कॉन्सेप्ट बिहाइंड इट. सो दिस इज़ हाउ वी एंड द जनरल इंट्रोडक्शन टू पार्ट्स ऑफ स्पीच. अब ये क्या है,
ये है कि आप लोगों ने सॉल्व करनी है दीज एक्सरसाइजेज इन योर रजिस्टर. और क्वेश्चन क्या है कि अंडरलाइन द नाउन्स इन दीज शॉर्ट पैराग्राफ्स एंड मेंशन देयर काइंड्स. जिस तरह से मैंने पीछे डिफरेंट एग्जांपल्स लिख के आपको बताया, सेम इज द केस. फॉर एग्जांपल आई कैन डू फर्स्ट विद यू. ये नंबर्स ना देखिएगा, 1 2 1 2, ये रिपीट इसलिए हुए कि ये इमेज के अंदर थे. अदरवाइज जैसे आप कहते हैं द पार्क हैज अ बिग पॉन्ड. पार्क, अब आप कहेंगे जी कॉमन नाउन, ठीक है. पॉन्ड कॉमन नाउन. फिशेज, देयर आर मेनी फिशेज, काउंटेबल नाउन्स, ठीक है तो ये कॉमन ही है. देखिए फिर वही बात हो जाएगी, कॉमन तो फिर सारे ही होंगे, लेकिन आपने कॉमन के बाद वाले सारे मुझे बताने हैं. यानी कि कलेक्टिव है कि कंपाउंड है कि वो लाइक द स्पेशल फीचर उनका क्या है उसके अंदर. क्योंकि कॉमन पर ही सिर्फ अगर आप टिक दे तो ऑलमोस्ट एवरी अदर विल बी कॉमन नाउन, ठीक है. अच्छा फिर देखें टोनी एंड सारा. नाउ दीज टू आर बेसिकली दी प्रॉपर नेम्स. अच्छा इसी तरह से आपने, तो आप अपने इसको बड़े क्रिएटिव तरीके से करें. यू यूज कलर्स जिस तरह मैंने क्लास में बताया था, कोशिश करें कि उसी तरह से करें. अंडरलाइन करें पहले सबको, बेशक अंडरलाइनिंग के कलर्स डिफरेंट कर दें. यानी कि इफ इट इज़ द प्रॉपर नेम तो प्रॉपर के लिए अगर आपने रेड कलर किया तो टोनी एंड सारा को रेड से कर दें. इफ यू हैव केप्ट ग्रीन फॉर द कलेक्टिव नाउन तो कलेक्टिव नाउन के लिए. फिर यहाँ पर मैं देखती हूँ इज देयर एनी कलेक्टिव नाउन. कलेक्टिव नाउन इसमें नहीं है, ठीक है. फिर बाकी आप ढूंढें ना खुद. ओके सो ये आपने काम करना है. सो इफ देयर इज एनी क्वेश्चन काइंडली यू हैव टू राइट मी इन द ग्रुप ऑल्सो एंड यू कैन आस्क मी एनी क्वेश्चन दैट इज रिलेटेड टू इट. सो लेट्स हैव अ क्विक लुक एट आवर लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स एंड आउटकम्स. के क्या हमें ये चीज़ पता चल गई? क्या हमें पता चल गया कि वट इज़ द बैकग्राउंड ऑफ पार्ट्स ऑफ स्पीच? क्या हमें पता चल गया कि वट आर द न्यू नेम्स फॉर द ओल्ड वंस? क्या हमें पता चल गया कि पार्ट्स ऑफ स्पीच को हमने क्विकली रिवाइज कर लिया? एंड कुड वी अंडरस्टैंड वट आर नाउन्स एंड इट्स काइंड्स? क्या हमें ये पता चल गया? सो इफ येस देन इट मीन्स दैट वी हैव अचीव्ड आर लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स और उनके ये आउटकम्स हैं, ठीक है. सो द नेक्स्ट वीडियो, द नेक्स्ट लेक्चर, डू नॉट फॉरगेट टू वॉच दैट. दैट विल बी part 2 of the same, in which we are going to discuss in detail the pronoun and its kinds. Till then, I'm really grateful that you people watch this video. See you next time. Thank you.